Hello and good morning, my babies, and good morning, mamas and papas. We are back again. Yes. So how was your week? I hope you enjoyed all the activities with it, right? Okay. And I hope you are all safe at your place and you are taking all the precautions जो हमने last story में पढ़े थे, right? जो Bunny and Betty ने बताए थे हमें. Do you remember? Okay. So today is Sunday and we are back again with another lovely story. ओके आई होप यू विल एंजॉय द स्टोरी. सो कैन यू गेस द नेम ऑफ द स्टोरी? कोई स्टोरी का नेम गेस कर सकता है क्या? ओके सो द नेम ऑफ द स्टोरी इज टू पॉट्स. ठीक है, तो आज हम टू पॉट्स की स्टोरी पढ़ेंगे. एंड ऑब्वियसली द मेन कैरेक्टर ऑफ द स्टोरी इज, ओके, दिस इज द पर्सन, हिज नेम इज भीमैया. ही इज एन आर्टिजन. नाउ यू विल आस्क, मैम व्हाट डू यू मीन बाय आर्टिजन? हु इज आर्टिजन? लाइक आर्टिजन इज अ पर्सन हु मेक्स थिंग्स विद देयर ओन हैंड्स. This person Bhimaya, he used to make pots with his hands. वो अपने आप pots बनाता था. ठीक है, तो he's an artisan. Okay, तो आज हम Bhimaya and two pots की स्टोरी पढ़ेंगे. Okay, wait a second. I think one pot from this is broken, right? Can you see, students? Okay, तो why the water is filled in the broken pot? Broken वाले pot में जो leak कर रहा है, उसमें water क्यों fill किया Bhimaya ने? ओके, लेट्स सी, लेट्स स्टार्ट द स्टोरी एंड देन वी विल सी कि वाटर क्यों फिल किया. एंड आई थिंक ब्रोकन पॉट में, लेट्स सी द स्टोरी. ओके, सो बिफोर वेस्टिंग एनी टाइम, लेट्स स्टार्ट द स्टोरी. लॉन्ग लॉन्ग अगो देयर लिव्ड अ हार्ड वर्किंग आर्टिजन बाय द नेम ऑफ भीमैया. ओके, सो हिज नेम इज भीमैया. एंड वॉट ही यूज टू डू? ही यूज टू कैरी वाटर टू हिज लैंडलॉर्ड्स हाउस इन द टू पॉट्स. वो रोज इन पॉट्स में वाटर भरते और अपने लैंडलॉर्ड के घर पे इन्हें पॉट्स को लेके जाते. ही यूज टू टाई दीज पॉट्स ऑन अ लॉग एंड फिर वो उनको लेके जाते. एक सेकेंड, आई थिंक दिस पॉट इज, यस, वन ऑफ द पॉट इज लीकिंग एंड द अदर इज परफेक्ट. बट भीमैया टूटे हुए पॉट में क्यों पानी भर रहे हैं? आई एम द परफेक्ट पॉट. लुक एट हिम, ही इज सो वीक एंड अगली यूजलेस पॉट. किसी यूज के नहीं हो और तुम तो सारा पानी वेस्ट ही कर देते हो. मैं तुमसे ज्यादा स्ट्रांग और यूजफुल हूँ. He felt greater all the time and the leaking pot felt bad all the time. Leaking pot हमेशा sad रहता था because वो उतना water carry ही नहीं कर पाता था जितना perfect pot carry कर पाता है. And उसे लगता था कि वो हमेशा water waste ही करता है. एक दिन जब भीमैया was carrying water like other days, leaking pot said to भीमैया, Hey Bhimaiya, please listen to me. Can you please exchange me with the better one? Oh lovely pot, what happened? Why do you want to get exchanged? Oh Bhimaiya, I'm not able to carry all the water. जो भी तुम मेरे में पानी भरते हो, वो तो पूरे रास्ते में लीक ही हो जाता है. I am of no use. I am a burden to you. तुम मुझे please exchange कर दो. Oh dear pot, don't feel bad. Look at the flowers lying next to you. अब तुम मुझे बताओ, ये फ्लावर सिर्फ तुम्हारी ही साइड क्यों है, दूसरे पॉट की साइड क्यों नहीं है? I don't know. Can you please explain it to me, Bhimaiya? Of course I will. मुझे पहले ही से ही पता था you are broken. But ऐसा नहीं है that you are not of any use. Because the water you are leaking is going to those plants. Can you see this? That's why सिर्फ तुम्हारी ही साइड फ्लावर्स हैं. You think you are wasting water? Oh no, my dear, you are helping these plants to grow. Do you see how useful you are now? The leaking pot was very happy because अभी तक तो उसे ये लग रहा था कि वो वाटर वेस्ट कर रहा है. But no, he was not wasting the water. He was helping those plants. उसके अंदर से वाटर ही लीक नहीं होता तो ये प्लांट्स थोड़ी ग्रो कर पाते. Oh, thank you, Bhimaiya, for showing my value. Oh, no worry, pot. You both are useful for me when you are together. The other pot was listening everything. वो सब कुछ सुन रहा था. तो he said, I am sorry, leaking pot. मुझे तुम्हें ऐसा नहीं बोलना चाहिए था. I am sorry. I insulted you by stressing your weakness and I realized my mistake. It's okay, my friend. मैं तुमसे कोई गुस्सा नहीं हूँ. You both are useful to me when you are together. Stick with each other and work happily ever after. And one more thing, अगर कोई weak है तो हमें उसका ऐसे मजाक नहीं बनाना चाहिए. We can help one another and grow strong together. जो weak है हमें उसकी help करनी चाहिए और साथ में strong बनना चाहिए, okay? Oh
वाह व्हाट अ लवली स्टोरी राइट. इवन मैम भी यही सोच रही थी कि ब्रोकन पॉट में क्यों वाटर फिल किया, कि उसका तो कोई यूज नहीं होता. बट सी ही वाज सो यूजफुल राइट द लीकिंग पॉट. सो व्हाट डिड यू स्टूडेंट्स व्हाट डिड यू लर्न फ्रॉम द स्टोरी. आपने क्या लर्न किया स्टोरी से. वी लर्न दैट हमने क्या लर्न किया स्टोरी से दैट अगर कोई भी चीज़ कोई पर्सन वीक है तो हमें उनका मजाक नहीं बनाना चाहिए. ठीक है. लाइक दिस ब्रोकन पॉट लीकिंग पॉट हमको लगा कि इसका कोई यूज ही नहीं है तो टूट रखा है लीक कर रहा है. बट ही वॉज सो यूजफुल राइट. उसकी वजह से प्लांट्स ग्रो कर रहे थे. एंड वॉट वर द अदर पॉट डूइंग ही वॉज मेकिंग फन आउट ऑफ हिम कि तुम यूजफुल नहीं हो. ठीक है. तो हमें ऐसे किसी कोई भी वीक हो हमें उसकी वीकनेस को ऐसे पॉइंट आउट नहीं करना चाहिए. मे बी क्या पता वो बहुत यूजफुल हो. ठीक है. वी शुड नेवर पॉइंट आउट समवन वीकनेस एंड वी शुड वर्क टुगेदर. ठीक है. साथ मिलकर काम करना चाहिए एंड हमें किसी की वीकनेस ऐसे पॉइंट आउट नहीं करनी चाहिए. ओके स्टूडेंट्स आई होप यू एंजॉयड द स्टोरी. ठीक है. टिल देन वी विल मीट इन नेक्स्ट संडे विद अनदर लवली स्टोरी. टिल देन एंजॉय योर वीकेंड. बाय बाय. टेक केयर. हैव अ नाइस डे.